मॉर्निंग, ये मैडम हमारे पास में आई थी जिनको लो बैक पेन की शिकायत थी और काफ़ी दिनों से प्रॉब्लम चल रही थी। साइटिका बोलते हैं उसको। डिस्बल्स था, नर्व कंप्रेशन था L4 L5 के बीच में और L5 S1 के बीच में। MRI इनकी हो रखी है। एट प्रेजेंट अभी लाए नहीं है, अभी 4-5 दिन से आ रहे हैं हमारे पास में। रैंडम हमने वीडियो इनका आज शूट करना चाहा तो रैंडम वीडियो ले रहे थे और मैडम से ही हम जानना चाहते हैं कि आपको क्या क्या तकलीफ़ थी और कहाँ कहाँ दिखाया। किसी डॉक्टर का नाम नहीं लेंगे क्योंकि हम वीडियो में किसी डॉक्टर का नाम नहीं लेते। बस थोड़ा सा अपना बताइए कि कब से परेशान थे और क्या क्या किया इसमें। जी सर, बहुत काफ़ी समय से परेशान थे। 1 साल करीबन हो गया है। 1 साल से परेशान थे? हाँ, जी, एक साल से। जी। और काफ़ी दर्द होता था। यहाँ से ट्रीटमेंट चल रहा है तो अब आराम है, दर्द में भी है यहाँ पे। सिर्फ 4 से 5 दिन हुए हमारे यहाँ पे। 4 से 5 दिन का क्या फीडबैक है वो बताइए लोगों को। काफ़ी आराम है। ये इधर भी ये दर्द होता था वो उसमें भी आराम है। काफ़ी आराम है, काफ़ी ठीक है। तो जो अभी हम काम कर रहे हैं वो इलाज चल रहा था आज तक अभी दर्द में आराम ही नहीं मिला था। आज मिल गया आराम। तो 4 दिन के अंदर में जो हमने एक काम करके दिया वो भी विदाउट मेडिसिन, विदाउट इंजेक्शन, कोई हम स्टेरॉइड नहीं देते, कोई पेन किलर नहीं देते। तो क्या आपका फीडबैक है थोड़ा सा वो बताइए। बिना दवाई के जो काम कर रहे हैं लोगों के लिए क्या मैसेज है? अच्छा है सर। अच्छा है। तो बाकी लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं वो लोग जो सर्जरी के लिए जा रहे हैं, परेशान हो? यहाँ आए अपना अच्छे से इलाज करवाए, नहीं अच्छा है क्लिनिक। चलिए बहुत बढ़िया। एक परमिशन चाहिए कि वीडियो दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? ठीक है। टुडे विल डू द कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट फॉर हर और फिर हम बाकी चीज़ें करेंगे। तो इस तरीके से जो लोग भी परेशान हैं, जिनको डिस्बल्ज हो रखा है, साइटिका है, सर्जरी के लिए जा रहे हैं, मेरी उनसे गुजारिश है, इस वीडियो में हमारा नंबर दिया गया है, उससे हमसे ज़रूर कांटेक्ट करें। हो सकता है आपकी सर्जरी बच जाए। और जो काम हम करके दे रहे हैं, जो कि बिना मेडिसिन के, बिना स्टेरॉइड के, बिना इंजेक्शन और बिना सर्जरी के काम करके दे रहे हैं, तो ज़रूर हमसे संपर्क करिए और हो सकता है कि आपका भला हो जाए। थैंक यू सो मच। बैठ सकिएगा, घबराने की जरूरत नहीं, आराम से पास से ले लेना है। बी रिलैक्स एंड कंफर्टेबल, आराम से रहिए, आंखें खोल करके, ढीला छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए, बस पेट के बल, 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 हाथ पीछे, एक लंबी सांस छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड। फिर से लंबी सांस, पूरा छोड़िए, गुड। लंबी सांस, पूरा छोड़िए। चलिए 2-4 कदम चल के आइए। 1 किलो बस, रिलैक्स छोड़िए और ढीला छोड़िए, ढीला ढीला, बस। बैठिए। अभी 1 मिनट का जो हमने काम किया, 1 मिनट का एडजस्टमेंट किया, उसके बाद अभी कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है और अच्छा लग रहा है? हाँ। चलिए ठीक है, थैंक यू सो मच।